दोस्तों SN स्टॉक यूट्यूब चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और कुछ और टॉपिक्स को अगर आप वीडियो चाहते तो कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइए। हेलो दोस्तों, SN स्टॉक यूट्यूब चैनल पर मैं हूं शाहनवाज हक, और आज मैं बताऊंगा कि आप ट्रेन टाइम प्लेस कहां से कहां जाना है, कौन से प्लेटफॉर्म पे आएगा, कौन सा कितने ट्रेन हैं दोनों प्लेटफॉर्म में, जहाँ से जाएंगे और जहाँ पहुँचेंगे उन दोनों के अंदर एक टाइम पे कितने ट्रेन हैं, सब कुछ कौन से प्लेटफॉर्म पे आएगा, सब कुछ बता देगा एक ऐसा सॉफ्टवेयर मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए पहले प्ले स्टोर पे जाते हैं। ये रहा प्ले स्टोर। तो यहाँ पे जाके आपको बस लिखना है वेयर इज माई ट्रेन। ये रहा वेयर इज माई ट्रेन एंड PNR स्टेटस। तो ये देखिए, ये जो एप्लीकेशन है इसको आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। ये ऐप मैंने पहले से ही डाउनलोड किया हुआ है। चलिए इस एप्लीकेशन को खोलते हैं अपने होम स्क्रीन से। तो ये रहा वो एप्लीकेशन, ये रहा ट्रेन, वेयर इज माई ट्रेन। यहाँ पे देख सकते हैं मैं टच कर रहा हूँ, शो हो रहा है टचेस। इसे ऑन करते हैं, वेयर इज माई ट्रेन। जैसे कि मैं अगर हावड़ा से जाऊँगा हावड़ा जंक्शन, हावड़ा जंक्शन स्टेशन का नाम है नेशनल। और अगर यहाँ पे मैं लिखता हूँ टाटा नगर, अगर मैं यहाँ से टाटा नगर जाऊँ तो टाटा नगर जंक्शन यहाँ पे आएगा। फाइंड ट्रेन्स पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने ट्रेन आज के तारीख को है। बारबिल जन, शताब्दी एक्सप्रेस, इस्पात एक्सप्रेस, टाइम भी बता देगा। जैसे कि गीतांजलि एक्सप्रेस, यहाँ पे टिकट प्राइस लिखा हुआ है और सारे ट्रेन के टाइम, कब छोड़ेगा, कब पहुंचा देगा, सब बता देगा आपको। जैसे कि अगर आप इस्पात एक्सप्रेस से जाएंगे तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे शो हो जाएगा ये ट्रेन कब, कितना टाइम लेट है। ये हर सब कुछ मैं गारंटी दे रहा हूँ आपको, एकदम A to Z आपको ये एप्लीकेशन बता देगा। हर एक सेकंड पे इस एप्लीकेशन पे अपडेट होता रहता है, एकदम गवर्नमेंटल एप्लीकेशन है। इस हिसाब से आप ट्रेन के हर एक चीज़ जान सकते हैं, टाइम, कहाँ से कहाँ जाएंगे, कितने ट्रेन है उस ट्रैक पे, कब पहुँचेगा, कितना लेट है, कौन से प्लेटफॉर्म पे आएगा, सब कुछ। जैसे कि ये स्टार्ट होगा 6:55 पे, और ये जो नीचे ग्रीन वाला है ये लेट टाइम बताएगा, 6:55 को ही आएगा इसीलिए ग्रीन है। और अगर लेट हो तो लाल हो जाएगा। और आपका डेस्टिनेशन के अंदर कितने स्टेशन हैं जहाँ पे ये ट्रेन रुकेगा वो भी बता देगा। ये रहा एक खड़गपुर जंक्शन पे रुकेगा, झाड़ग्राम पे रुकेगा, चाकुलिया पे रुकेगा, घाटशिला पे रुकेगा, ये सब कुछ बता देगा। तो दोस्तों ये है एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन से ट्रेन के सब कुछ पता कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू नेक्स्ट टाइम इन नेक्स्ट वीडियो। डू सब्सक्राइब फॉर गेटिंग अपडेटेड विथ माई चैनल। अगर आपको इस वीडियो पसंद आया हो और वीडियो के ज़रिए अगर आपका फ़ायदा हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और एक लाइक दीजिए मेरे वीडियो को, और शेयर करना मत भूलना वीडियो को। थैंक्स फॉर वॉचिंग।